हेलो गाइस, तो आज हम बात करेंगे डिस्क ब्रेक के बारे में जो हमारी नॉइस करती है उसको कैसे हमने रिजॉल्व करना है। तो दोस्तों कुछ इस तरह वीडियो में जैसे दिखाया जा रहा है, डिस्क में नॉइस आती है तो उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं। इस डिस्क ब्रेक के कैलिपर के अलाइनमेंट प्रॉपर ना होने की वजह से आपकी जो डिस्क है इस लेदर के शू के साथ टच होती रहती है, जिसकी वजह से इसमें नॉइस आती है। तो इसको आपको ठीक करने के लिए आपको 5 mm की एल की चाहिए होगी। इसके दोनों साइड आप देख रहे होंगे, एक इस साइड और इस साइड 2 बोल्ट हैं। इस बोल्ट को आप लूज करेंगे और जैसे ही आप इस एलकी की हेल्प से इस बोल्ट को ओपन कर लोगे, ओपन करने के बाद आप देखोगे इसकी जो मूवमेंट है लेफ्ट और राइट हो रही है। तो इसमें आप ऊपर से देख पा रहे होंगे जहाँ से आपकी डिस्क टच हो रही है उसके थोड़ा सा ऑपोजिट आपने इसको ले जाके वहाँ उस पोजीशन में टाइट कर लेना है जहाँ आपकी डिस्क टच ना हो रही हो। तो दूसरे एंड पे भी ऐसे ही आपने इस एंड से इसको अलाइन कर लेना है और इस दोनों बोल्ट को एलकी की हेल्प से टाइट कर लेना है। टाइट करने के बाद डिस्क में नॉइस है वो बिल्कुल नहीं आ रही, वो इजीली रिजॉल्व हो चुकी है।